क्या होगा अगर सिर्फ एक छींक आपके कमरे को छोटे रॉकेट की तरह उड़ा दे? एक पल में आपकी किताबें हवा में नाचें, कुत्ता उल्टा घूमे और आपका चश्मा अंतरिक्ष में तैरने लगे। लेकिन रुकिए, क्या ये सच में हो सकता है? असल में छींक की ताकत सिर्फ लगभग 160 किलोमीटर पर घंटे तक पहुंचती है, यानी आपके शरीर की छोटी सी हवा बस थोड़ी धूल और नाक के कण उड़ाएगी। लेकिन सोचिए, यही छोटी हवा भी विज्ञान की ताकत का मजेदार उदाहरण है। एकदम रॉकेट जैसा अनुभव, बस छोटा पैमाना और बहुत हंसी के साथ। इसलिए अगली बार जब आप छींके, याद रखिए, आप नहीं बल्कि आपका नाक ही मिनी रॉकेट है और विज्ञान हर जगह मजाक कर सकता है।